कूलन में केलिन कछारन में कुंजन में कारिन में कलिन कलिन किल कंतु हैं। काहे पद्माकर परागन में पौनहु में पानन में पिक में पलासत पगंतु हैं। कि द्वार में दिशान में दुनी सीधे सुदेशन में देखो दीप दीपन में दीपतु दिगंतु हैं। बीथिन में ब्रज में नबेलिन में बेलिन में बनन में बागन में बगरो बसंतु हैं। बीथिन में ब्रज में नबेलिन में बेलिन में बनन में बागन में बगरो बसंतु हैं। होलिकोत्सव की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। होली का पर्व भारत में एक माह पहले ही वसंत के आगमन के साथ शुरू हो जाता है। वसंत भारतीय जनमानस में एक आह्लाद का मौसम है। वसंत के मौसम के आते ही लोगों में उत्साह उल्लास भर जाता है। जब लोगों में भर जाता है तो लोकमानस अनेक प्रकार से अपनी इस प्रसन्नता को व्यक्त करता है। जन कवियों ने तमाम रचनाएं लिखी हैं, जिनमें से हमारे रीतकालीन कवियों में पद्माकर ने वसंत की व्यापकता का चित्रण किया है। कूलन में केलिन में कछारन में कुंजन में कारिन में कलित कलीन किलकंत हैं। कहें पद्माकर परागहों में पौनहों में पातन में पिक में पलासत पगंत हैं। द्वार से दिशान में दुनीस देश देशन में दीपन में दीपत दिवाकर दिगंत हैं। बीथिन में ब्रज में नबेलिन में बेलिन में बनन में बागन में बगरो बसंत है। वसंत का प्रभाव कहाँ कहाँ नहीं है। यमुना के किनारों में है, वायु में है, पत्तों में है, फूलों में है, पान में है, पक्षियों में है। पूरे सृष्टि के कण कण में वसंत व्याप्त है। ब्रज की होली तो पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है। तो ब्रज भाषा के कवियों ने अनेक प्रकार से अपनी अभिव्यक्ति दी है। महाकवि देव हुए हैं जिन्होंने लिखा कि वसंत के आगमन के साथ ही एक पुष्प है जो डाली पर झूला झूल रहा है। और वो पुष्प है कौन? पुष्प महाराजा कामदेव का पुत्र है। कि डार द्रुम पलना बिछौना नव पल्लवों के सुमनु झगूला सोहे तन छवि भारी दे। कि पवन झूलावे के की कीरु बतुरावे देव को किलु हलावे हुलुसावे कर तारी दे। पूरित पराग सो उतारो करे राई लोन। राई लोन उतारने की परंपरा है हमारे यहाँ। जब किसी को नज़र लग जाती है छोटे बच्चों को तो राई लोन उतार करके आग में डाला जाता है, जिससे माना जाता है कि नज़र उतर जाएगी। सुमन डाल पर झूल रहा है और देव कहते हैं कि पराग से कलियां जो है उसका राई लोन उतार कर नजर उतारती हैं। क्या सुंदर छंद है। कि डार द्रुम पलना बिछौना नव पल्लव के सुमनु झंगूला सोहे तन छवि भारी दे। पवन झुलावे के की कीरु बतुरावे देव को किलु हलावे हुलुसावे कर तारी दे। पूरित पराग सो उतारो कर राई लोन कंजु कली नायिका लतान सिर सारी दे। मदन मही पुजु को बालक बसंत ताहि प्रातः जगावत गुलाब चटकारी दे। कलियां जो है लताओं की साड़ी ओढ़ करके अपने पराग से वसंत के आगमन पर कामदेव के पुत्र का राई लोन उतार करके नजर उतारती हैं। यह वसंत जब प्रेमी प्रेमियों के हृदय में पहुंचता है तो संयोग और वियोग जो हिंदी साहित्य के श्रृंगार रस में दो उपादान हैं, उन दोनों में किस तरह व्याप्त होता है वह वियोग भारतेंदु हरिश्चंद्र तक आता है। और भारतेंदु जी बहुत ही सुंदर लिखते हैं कि सखी आयो बसंत ऋतुनो का कंतो चहूँ दिशे फूली रही सरसो। वियोगी हृदय कैसा है कि सखी आयो बसंत ऋतुनो का कंतो चहूँ दिशे फूली रही सरसो। बरसीतल मंद सुगंध समीर सतावन हारु भयो गरसो। अब सुंदर सांवरो नंद किशोर कहें हरिचंद गयो घर सो। अब सुंदर सांवरो नंद किशोर कहें हरिचंद गयो घर सो। परसों का बिताई दियो बरसो तरसों कब पाए पिया परसो। कहते हैं कि सरसों फूल रही है और सुंदर वायु बह रही है और वह वायु हृदय को तड़पा रही है। जब से भगवान श्याम भगवान कन्हैया मथुरा गए हैं तब से गोपियां व्यथित हैं और कहती हैं कि परसों को बताकर गए थे, बरसों हो गए वे वापस नहीं आए। मैं तरस रही हूँ उनके चरणों को स्पर्श करने के लिए। वह वसंत धीरे धीरे कवियों में, लोगों में, प्रकृति में सर्वत्र व्याप्त है। कुछ पंक्तियां मैंने भी लिखी थी कि कागज सी धरती पे अनंग ने फूलों के रंग बसंत लिखा है। वही वियोग है
जो एक नायिका के हृदय में है कि कागज सी धरती पे अनंग ने फूलों के रंग बसंत लिखा है, योग वियोग का रोग जिन्हें उनके लिए प्यार का पंथ लिखा है। मैंने तुझे अपने खत में घर लौट के आजा वो कंत लिखा है, मैंने तुझे अपने खत में घर लौट के आजा वो कंत लिखा है। फागुन में यदि आए नहीं पिया जीवन का फिर अंत लिखा है। फागुन में यदि, एक विरहड़ी नायिका है जो अपने प्रियतम को संदेशा लिखती है कि वातावरण बड़ा मनोहर है और ऐसे में तुम घर से बाहर हो, अगर तुम नहीं आए तो यह वसंत का सुंदर रमणीय वातावरण हमारे प्राण ले लेगा। कि फागुन में यदि आए नहीं पिया जीवन का फिर अंत लिखा है। नायक उधर से पत्र भेजता है कि मैं रोजी रोटी की तलाश में परदेश आया हूँ और तुम मेरी प्रतीक्षा करो, मैं जरूर आऊँगा। तुम्हारी स्मृतियों को मैं अपने हृदय में समाहित रखता हूँ। प्यार के खाते में मैंने तेरी हर एक अदा का हिसाब लिखा है। अक्षर ढाई लिखे तुमने, हमने एक पूरी किताब लिखा है। काव्य कला की नई उपमा तुझे, ख्वाबों का भी तुझे ख्वाब लिखा है। तूने कहा था जवाब लिखो पर मैंने तुझे लाजवाब लिखा है। तूने कहा था जवाब लिखो पर मैंने तुझे लाजवाब लिखा है। होली आती है, तमाम परदेशी अपने घर नहीं पहुंच पाते हैं और ऐसे में होली का वातावरण गांव में थोड़ा सा सूना होता है। नायिकाओं की विरह व्यथा जागती है। एक छंद और सुनना कि रंग से रंग मिले इतने खुद रंग में डूबी नहा गई होली। प्रीति पुरातन जाग गई फिर प्रीति पुनीत जगा गई होली। साजन है जिनके घर में उनके दुख दर्द भगा गई होली। साजन है जिनके घर में उनके दुख दर्द भगा गई होली। दूर बसे जिनके उनके बस देह में आग लगा गई होली। दूर बसे जिनके उनके बस देह में आग लगा गई होली। ऐसे होली धीरे धीरे संपूर्ण जनमानस में इस तरह व्याप्त होती है। प्रेमी प्रेमिका बिछड़े हैं पिछली होली में, इस होली में आशा नहीं है उनको मिलने की। तो ऐसे में विरह व्यथित हृदय एक छंद और गाता है कि रंग लगा गई गाल पे जो उससे चाह के भी तो छुड़ा नहीं पाए। स्मृतियां हैं कि रंग लगा गई गाल पे जो उसे चाह के भी तो छुड़ा नहीं पाए। फूल की गंध में डूबे रहे बस फूल की गंध चुरा नहीं पाए। हाथ हिला गए आप चले हम चाह के हाथ हिला नहीं पाए। हाथ हिला गए आप चले हम चाह के हाथ हिला नहीं पाए। और नैन से दूर गई तुम तो किसी और से नैन मिला नहीं पाए। नैन से दूर गई तुम तो किसी और से नैन मिला नहीं पाए। कुछ हृदय ऐसे भी हैं जो कलुषित हैं होली में किसी न किसी पीड़ा से। तो ऐसे में होली कैसी है कि गाँवों में शोर मचा हर ओर की आ गई होली की आ गई होली। कोयल बाग में कूक रही तरसाए हृदय को पपीहे की बोली। साजन हार चुनाव गए नहीं भा रही है यह रंग रंगोली। साजन हार चुनाव गए नहीं भा रही है यह रंग रंगोली। आग लगे इस फागुन को कहीं डूब मरे हो रिहारों की टोली। जब उल्लास आता है तो कई व्यथित हृदय हैं जिनको यह उल्लास अच्छा नहीं लगता है। और एक छंद और सुनना अंतिम कि भाग मेरे उगते हैं सखी यदि भाग्य मेरे इस लायक होते। ढोलक की थप गूंजती द्वार पे फाग के गायक होते। डूबती नाव नहीं इस भांति जो साथ मेरे रघुनायक होते। डूबती नाव नहीं इस भांति जो साथ मेरे रघुनायक होते। फागुन बांधती आंगन में यदि साजन आज विधायक होते। ऐसे तमाम भाव हैं जो हिंदी कवियों ने लगातार क्रमवार व्यक्त किया है। और जनमानस अवध के लोकगीतों में आपने सुना होगा होली खेले रघुवीरा अवध में होली खेलें रघुवीरा। इस तरह से होली का पर्व जो है आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो, बहुत बहुत बधाई हो, बहुत बहुत शुभकामनाएं हो। सब लोग अच्छे से होली मनाएं, अच्छे से रंग खेलें, एक दूसरे के मन की कटुता मिटे। जय श्री राम।